जननन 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 जनन। हाय गाइस, मैं योगेश रावल आज नए ब्लॉग के साथ आप सभी का हार्दिक स्वागत है। मैं कोई गाना नहीं गा रहा था, मैं आज एक आपको ऐसी आपने बहुत सारे कुएं के नाम तो सुने होंगे और बहुत सारे कुएं में से पानी भी पिया होगा। तो आज मैं वडनगर में आया हूँ मेरे सेम लोकेशन पे। आज मैं आपको ऐसे कुएं की बात बताने जा रहा हूँ जिसका नाम भी आपको अजीब लगेगा। गाइस, आज मैं वडनगर आया हूँ मोदी जी के गांव, और वडनगर में आज मैं आपको झंझरिया कुआं के बारे में सारी डिटेल बताऊंगा। तो आप मेरे साथ पूरा वीडियो एंड तक देखिए। हम नीचे आ गए हैं, स्टार्टिंग से आपको मैं पूरा डिटेल में समझाऊंगा आज इस झंझरिया कुएं के बारे में। ऐसा क्या है इस कुएं में और क्यों लोग इसे झंझरिया कुआं कहते हैं, चमत्कारी कुआं कहते हैं। आप ध्यान से देखना, आपको भी बहुत अच्छा लगेगा और देख के हैरान हो जाएंगे कि सच में ऐसा भी कुछ होता है। हाय गाइस, आप देखिए इस कुएं के बारे में आज हम आपको सारी डिटेल बताएंगे। ये कुआं का नाम झंझरिया कुआं है और आप देखिए यहाँ पे आप सोचते होंगे कि ये ऐसा कैसा कुआं है, तो मैं आज आपको सारी डिटेल बताऊंगा इस कुएं के बारे में। हाय गाइस, लोगों का कहना है कि यहाँ पे जो कुआं है झंझरिया कुआं, यह कुआं 900 साल से सूखा नहीं है और पानी आता ही है इसमें। और इसकी बनावट के बारे में आज हम आपको सारी डिटेल बताएंगे। आपको जो ये छोटी छोटी पाइप जैसी ये दिख रही है, आपको जो मेरा हाथ दिख रहा है आपको, यहाँ पे आप सोचेंगे कि ये ऐसा क्या बनाया होगा। यहाँ से यहाँ पे है जो हम आप देख रहे हैं, अब यहाँ पे ये कुआं है पूरा। आपको दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये जो नाली जैसा आपको दिख रहा है, ये पानी के इसके अंदर पानी भरते हैं और ये इसके अंदर पानी आता है कुएं में से। आप ध्यान से देखना कि कुएं का पानी जब पूरा भरा रहता था पहले के ज़माने में, अभी तो कुएं का पानी बहुत कम है लेकिन पानी अभी तक सूखा नहीं है इसके अंदर। इसकी मेन खासियत ये है कि कुआं जब भी भरा होता है तो यहाँ से पानी आता है। पहले के ज़माने में यहाँ से पानी आता था। और ये जो छोटे छोटे आपको दिख रहे हैं, ये सारे नल है। यहाँ से लोग पानी पीते थे, बर्तन भरते थे, और यहाँ से फिर पानी के फ्लोर से आगे से जो पानी आता था यहाँ पे, यहाँ से पानी बह के यहाँ आता था। अभी तो यहाँ पे सारा घास उग गया है और ये पानी सारा इकट्ठा जमा होता था इसके अंदर। इसके अंदर जो पानी रहता था वो यहाँ से बहाव के बाहर से, यहाँ से जानवर लोग पानी पीते थे और ये पानी यहाँ से बाहर आ जाता था। आप देखिए कुएं की बनावट काफ़ी सुंदर है। इस कुएं का नाम झंझरिया कुआं इसलिए पड़ा कि मैं आज आपको लाइव बताने वाला हूँ। आप देखिए लाइव आज मैं आपको सुनाता हूँ। इस कुएं के अंदर अभी पानी चालू ही है और पानी के साथ साथ छन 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 आवाज़ भी आ रही है। मैं आज आपको लाइव बताऊँगा, आप कहीं मत जाना। जी दोस्तों, वीडियो एंड करने का समय आ गया है, लेकिन जाते जाते मैं आज आपको एक सॉन्ग सुनाना चाहता हूँ लता मंगेशकर के आवाज़ में और राजेश खन्ना की आवाज़ में। ठीक है? अच्छा तो हम चलते हैं, फिर कब मिलोगी जब तुम कहोगी। आधी रात को नहीं, आधी रात को नहीं, हम कल दूसरे ब्लॉग में मिलेंगे। तब तक के लिए बाय।